हेलो मेरे छात्रों, मित्रों और विद्यार्थियों। अब हम एक नए चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है हार्ट साउंड। इंट्रोडक्शन। हार्ट साउंड्स वो आवाजें हैं जो हर कार्डियक साइकिल के दौरान दिल की मैकेनिकल एक्टिविटीज यानी फिजिकल काम की वजह से पैदा होती हैं। हार्ट साउंड्स इन वजहों से पैदा होते हैं: 1. कार्डियक चेंबर्स के जरिए ब्लड का फ्लो यानी बहाव। 2. कार्डियक मसल का कॉन्ट्रैक्शन यानी सिकुड़ना। 3. हार्ट के वाल्व्स का बंद होना यानी क्लोजर। हार्ट साउंड्स को छाती यानी चेस्ट पर कान रखकर या स्टेथोस्कोप और माइक्रोफोन का इस्तेमाल करके सुना जाता है। इन आवाजों को ग्राफिकली रिकॉर्ड भी किया जाता है। डिफरेंट हार्ट साउंड्स। हर कार्डियक साइकिल के दौरान 4 हार्ट साउंड्स पैदा होते हैं: 1. फर्स्ट हार्ट साउंड। 2. सेकेंड हार्ट साउंड। 3. थर्ड हार्ट साउंड। 4. फोर्थ हार्ट साउंड। फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड्स को क्लासिकल हार्ट साउंड्स कहा जाता है और इन्हें स्टेथोस्कोप से सुना जा सकता है। ये दोनों आवाजें ज्यादा प्रोमिनेंट यानी साफ होती हैं और बोलने वाले शब्द लब या लब और डब या डब से मिलती जुलती हैं। थर्ड हार्ट साउंड एक हल्की यानी माइल्ड आवाज है और इसे नॉर्मल हालत में स्टेथोस्कोप से नहीं सुना जा सकता, लेकिन इसे माइक्रोफोन के इस्तेमाल से सुना जा सकता है। कैसे सुनेगा? जरूर इसके कान पानी भर गया होगा। फोर्थ हार्ट साउंड एक इनऑडिबल यानी ना सुनाई देने वाली आवाज है। ये सिर्फ पैथोलॉजिकल कंडीशंस यानी बीमारी की हालत में ही ऑडिबल होती है। इस आवाज को सिर्फ ग्राफिक रजिस्ट्रेशन यानी फोनोकार्डियोग्राम के जरिए ही स्टडी किया जाता है। इंपॉर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड्स। क्लिनिकल प्रैक्टिस में हार्ट साउंड्स की स्टडी का बहुत बड़ा डायग्नोस्टिक वैल्यू है, क्योंकि हार्ट साउंड्स में कोई भी बदलाव दिल की उन बीमारियों की तरफ इशारा करता है जिनमें हार्ट के वाल्व्स शामिल होते हैं। Description of heart sounds. First heart sound S1. फर्स्ट हार्ट साउंड आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड और इजेक्शन पीरियड के शुरुआती हिस्से यानी अर्लियर पार्ट के दौरान पैदा होता है। ये टेबल 92.1 में दिखाया गया है। कॉजेज यानी कारण। फर्स्ट हार्ट साउंड का मुख्य कारण एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स का अचानक और एक साथ यानी सिंक्रोनस बंद होना है। हालांकि कुछ दूसरे फैक्टर्स भी इसमें शामिल होते हैं। किसके लिए काम करते हो तुम? बताओ। सर, मैं काम ही नहीं करता हूं कुछ। फर्स्ट हार्ट साउंड के लिए 4 तरह के फैक्टर जिम्मेदार हैं। पहला, वैल्वुलर फैक्टर। एवी वाल्व्स का एक साथ बंद होना वैल्वुलर लीफलेट्स और कॉर्डे टेंडिनिये में वाइब्रेशंस पैदा करता है। ये वाइब्रेशंस ही मुख्य रूप से फर्स्ट हार्ट साउंड पैदा करती हैं। दूसरा, वैस्कुलर फैक्टर। इजेक्शन पीरियड के दौरान वेंट्रिकल्स से एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी में खून का तेजी से जाना यानी रश भी फर्स्ट हार्ट साउंड पैदा करने में मदद करता है। तीसरा, मस्कुलर फैक्टर। आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और इजेक्शन पीरियड्स के दौरान मायोकार्डियल टेंशन और वेंट्रिकुलर मसल का कॉन्ट्रैक्शन भी फर्स्ट हार्ट साउंड में हिस्सा लेता है। चौथा, एट्रियल फैक्टर। एट्रियल सिस्टोल द्वारा पैदा की गई वाइब्रेशंस भी फर्स्ट हार्ट साउंड के प्रोडक्शन में रोल निभाती हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स यानी खासियत। फर्स्ट हार्ट साउंड एक लंबा, नरम और लो पिच्ड साउंड है। ये बोलने वाले शब्द लब जैसा लगता है। इस साउंड का ड्यूरेशन 0.10 से 0.17 सेकंड होता है। इसकी फ्रीक्वेंसी 25 से 45 साइकिल्स पर सेकंड होती है। अप्लाइड फिजियोलॉजी। 1. रीडब्लिकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। रीडब्लिकेशन का मतलब है हार्ट साउंड का 2 हिस्सों में टूटना यानी स्प्लिटिंग। फर्स्ट हार्ट साउंड तब स्प्लिट होता है जब एवी वाल्व्स एक साथ बंद नहीं होते, एसिंक्रोनस क्लोजर। नॉर्मल हालत में इसकी स्प्लिटिंग यानी फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग बहुत कम होती है। पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग तब होती है जब एवी वाल्व्स में स्टेनोसिस यानी सिकुड़न हो या एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट यानी दिल में छेद हो। 2. सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड। जब साउंड की इंटेंसिटी कम हो जाती है तो साउंड सॉफ्ट हो जाता है। एक सॉफ्ट S1 साउंड लो ब्लड प्रेशर, सीवियर हार्ट फेलियर, मायोकार्डियल इन्फाक्शन और मिक्सीडीमा में सुनाई देता है। 3. लाउड या एक्सेंचुएटेड फर्स्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड माइट्रल स्टेनोसिस, वुल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम और अक्यूट रोमैटिक फीवर जैसे हालातों में लाउड या एक्सेंचुएटेड यानी ज्यादा साफ हो जाता है। जिन पेशेंट्स की चेस्ट वॉल पतली होती है उनमें भी ये लाउड सुनाई देता है। 4. कैनन साउंड। कैनन साउंड उस लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड को कहते हैं जो रुक रुक कर सुनाई देता है। ये वेंट्रिकुलर टैकिकार्डिया और कंप्लीट एट्रियोवेंट्रिकुलर ब्लॉक में सुना जाता है। फर्स्ट हार्ट साउंड एंड ईसीजी। फर्स्ट हार्ट साउंड ईसीजी की आर वेव के पीक के साथ कोइंसाइड करता है यानी साथ होता है। सेकंड हार्ट साउंड।
सेकेंड हार्ट साउंड प्रोटोडायस्टोलिक पीरियड के एंड या अंत में पैदा होता है। कॉज: सेकेंड हार्ट साउंड सेमील्यूनर वाल्व्स के अचानक और एक साथ बंद होने की वजह से पैदा होता है। कैरेक्टरिस्टिक्स: खासियत: सेकेंड हार्ट साउंड एक छोटा, शार्प और हाई पिच्ड साउंड है। ये बोलने वाले शब्द डब या डप जैसा लगता है। इस साउंड का ड्यूरेशन 0.10 से 0.14 सेकंड होता है। इसकी फ्रीक्वेंसी 50 साइकिल्स पर सेकंड होती है। अप्लाइड फिजियोलॉजी: 1. रीडप्लिकेशन ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड की स्प्लिटिंग सेमील्यूनर वाल्व्स के एसिंक्रोनस या अलग अलग समय पर बंद होने की वजह से होती है। ये फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल दोनों कंडीशंस में हो सकती है। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग: ये डीप इंस्पिरेशन या गहरी सांस अंदर लेने के दौरान होती है। नॉर्मली एओर्टिक वाल्व पल्मोनरी वाल्व से पहले बंद हो जाता है। इन दोनों वाल्व्स के बीच का इंटरवल इंस्पिरेशन के दौरान बढ़ जाता है और एक्सपिरेशन या सांस बाहर निकालने के दौरान कम हो जाता है। डीप इंस्पिरेशन के दौरान बढ़ा हुआ नेगेटिव इंट्राथोरैसिक प्रेशर लंग्स के एक्सपेंशन और राइट एट्रियम में वीनस रिटर्न को बढ़ा देता है, लेकिन इस हालत में लंग्स से लेफ्ट एट्रियम का वीनस रिटर्न कम हो जाता है। राइट एट्रियम में बढ़े हुए वीनस रिटर्न और राइट वेंट्रिकल में बढ़े हुए ब्लड वॉल्यूम की वजह से पल्मोनरी वाल्व एओर्टिक वाल्व के मुकाबले थोड़ी देर तक खुला रहता है। इसलिए पल्मोनरी वाल्व एओर्टिक वाल्व से थोड़ा देर से बंद होता है, जिससे सेकेंड हार्ट साउंड की स्प्लिटिंग हो जाती है। पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग: सेकेंड हार्ट साउंड की स्प्लिटिंग पल्मोनरी स्टेनोसिस, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक और राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी में होती है। रिवर्स स्प्लिटिंग: ये वो स्प्लिटिंग है जिसमें एओर्टिक वाल्व पल्मोनरी वाल्व के बाद बंद होता है। ये लेफ्ट वेंट्रिकल के खाली होने में देरी की वजह से होता है। इसे पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग भी कहते हैं। रिवर्स स्प्लिटिंग लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक, एओर्टिक स्टेनोसिस और लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी में आम है। 2. लाउड और एक्सेंचुएटेड सेकेंड हार्ट साउंड। लाउड या एक्सेंचुएटेड या ज्यादा साफ सेकेंड हार्ट साउंड या तो एओर्टिक वाल्व या पल्मोनरी वाल्व के बंद होने से पैदा होता है। एओर्टिक वाल्व सिस्टेमिक हाइपरटेंशन और एओर्टा के कोआक्टेशन के दौरान लाउड साउंड पैदा करता है। पल्मोनरी वाल्व पल्मोनरी हाइपरटेंशन के दौरान लाउड साउंड पैदा करता है। 3. सॉफ्ट सेकेंड हार्ट साउंड। हार्ट फेलियर में सेकेंड हार्ट साउंड सॉफ्ट या धीमा हो जाता है। सेकेंड हार्ट साउंड एंड ईसीजी। सेकेंड हार्ट साउंड ईसीजी की टी वेव के साथ कोइंसाइड करता है। कभी कभी ये टी वेव से पहले आ सकता है या टी वेव के पीक के बाद शुरू हो सकता है। कहीं से तो शुरू करो, और मैंने ऊपर से शुरू किया, और ये ऊपर ठीक हो जाएगा ना, तो नीचे तो फिर आप समझ लीजिए भमाभम होने वाला है। थर्ड हार्ट साउंड एक लो पिच्ड साउंड है जो कार्डियक साइकिल के रैपिड फिलिंग पीरियड के दौरान पैदा होता है। इसे वेंट्रिकुलर गैलप या प्रोटोडायस्टोलिक गैलप भी कहा जाता है, क्योंकि यह डायस्टोल के शुरुआती हिस्से यानी अर्लियर पार्ट में पैदा होता है। आमतौर पर थर्ड हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से सुनाई नहीं देता और इसे सिर्फ माइक्रोफोन का इस्तेमाल करके ही सुना जा सकता है। कॉजेज कारण: थर्ड हार्ट साउंड रैपिड फिलिंग फेज के दौरान वेंट्रिकल्स में खून के तेजी से गिरने यानी रशिंग और वेंट्रिकुलर वॉल में पैदा होने वाली वाइब्रेशंस की वजह से पैदा होता है। ये कॉर्डे टेंडिने में पैदा होने वाली वाइब्रेशंस की वजह से भी हो सकता है। कैरेक्टरिस्टिक्स खासियत: थर्ड हार्ट साउंड एक छोटा और लो पिच्ड साउंड है। इस साउंड का ड्यूरेशन 0.07 से 0.10 सेकंड होता है। इसकी फ्रीक्वेंसी 1 से 6 साइकिल्स पर सेकंड होती है। कंडीशंस व्हेन थर्ड हार्ट साउंड बिकम्स ऑडिबल बाय स्टेथोस्कोप: बच्चों और एथलीट्स में थर्ड हार्ट साउंड को स्टेथोस्कोप से सुना जा सकता है। वो पैथोलॉजिकल कंडीशंस जिनमें S3 लाउड हो जाता है और स्टेथोस्कोप से सुनाई देने लगता है, वो है एओर्टिक रिगर्जिटेशन, कार्डियक फेलियर और कार्डियोमायोपैथी, जिसमें वेंट्रिकल्स फैल या डायलेट हो जाते हैं। जब थर्ड हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से सुनाई देता है तो इस कंडीशन को ट्रिपल हार्ट साउंड कहते हैं। इसे सबसे बेहतर तब सुना जाता है जब स्टेथोस्कोप की बेल को एपेक्स बीट एरिया पर रखा जाए और पेशेंट लेफ्ट लैटरल डेक्यूबिटस यानी बाईं करवट लेकर लेटना पोजीशन में हो। थर्ड हार्ट साउंड एंड ईसीजी: थर्ड हार्ट साउंड ईसीजी की टी वेव और पी वेव के बीच में दिखता है। फोर्थ हार्ट साउंड: नॉर्मली फोर्थ हार्ट साउंड एक इनऑडिबल आवाज है, सुनाई नहीं देती। ये सिर्फ पैथोलॉजिकल कंडीशंस में ही ऑडिबल होती है। इसका अध्ययन यानी स्टडी सिर्फ ग्राफिकल रिकॉर्डिंग यानी फोनोकार्डियोग्राफी के जरिए ही किया जाता है। ये साउंड एट्रियल सिस्टोल यानी लेट डायस्टोल के दौरान पैदा होता है।
और इसे फिजियोलॉजिक एट्रियल साउंड माना जाता है। इसे एट्रियल गैलप या प्री सिस्टोलिक गैलप भी कहा जाता है। कॉजेज, कारण। फोर्थ हार्ट साउंड एट्रियल मस्कुलेचर के कॉन्ट्रैक्शन और सिस्टोल के दौरान एट्रियल मस्कुलेचर और एट्रियोवैल्वुलर वाल्व्स के फ्लैप्स में पैदा होने वाली वाइब्रेशंस की वजह से होता है। ये एट्रियल सिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल्स के फैलने यानी वेंट्रिकुलर डिस्टेंशन की वजह से वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम में पैदा होने वाली वाइब्रेशंस के कारण भी होता है। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। कैरेक्टरिस्टिक्स, खासियत। फोर्थ हार्ट साउंड एक छोटा और लो पिच्ड साउंड है। इस साउंड का ड्यूरेशन 0.02 से 0.04 सेकंड होता है। इसकी फ्रीक्वेंसी 1 से 4 साइकिल्स पर सेकंड होती है। Conditions when fourth heart sound becomes audible by stethoscope. फोर्थ हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से तब सुनाई देता है जब वेंट्रिकल स्टिफ यानी सख्त या कड़क हो जाते हैं। वेंट्रिकुलर स्टिफनेस ऐसी कंडीशंस में होती है जैसे वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी, लंबे समय से चली आ रही हाइपरटेंशन और एओर्टिक स्टेनोसिस। वेंट्रिकुलर स्टिफनेस से निपटने के लिए एट्रिया बहुत जोर से कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जिससे ऑडिबल फोर्थ हार्ट साउंड पैदा होता है। जब फोर्थ हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से सुना जाता है तो इस कंडीशन को ट्रिपल हार्ट साउंड कहते हैं। इसे सबसे बेहतर तब सुना जाता है जब स्टेथोस्कोप की बेल को एपेक्स बीट एरिया पर रखा जाए और पेशेंट सुपाइन यानी पीठ के बल लेटना या लेफ्ट सेमी लैटरल पोजिशन में हो। फोर्थ हार्ट साउंड एंड ईसीजी। फोर्थ हार्ट साउंड ईसीजी की पी वेव के खत्म होने और क्यू वेव के शुरू होने के बीच वाले इंटरवल के साथ कोइंसाइड करता है। ट्रिपल और क्वाड्रुपल हार्ट साउंड्स। ट्रिपल हार्ट साउंड या ट्रिपल रिदम दिल की एक एबनॉर्मल रिदम है जिसकी खासियत यह है कि इसमें हर हार्ट बीट के दौरान 3 साफ हार्ट साउंड्स सुनाई देते हैं। ये तब होता है जब फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड्स के अलावा एक एबनॉर्मल थर्ड या फोर्थ हार्ट साउंड भी सुनाई देने लगे। इसे गैलप रिदम भी कहा जाता है क्योंकि ये घोड़े के दौड़ने हॉर्सेस गैलप की आवाज जैसा लगता है। आमतौर पर यह किसी गंभीर सीरियस कार्डियोवैस्कुलर बीमारी का इशारा होता है। कंडीशंस यानी कब पैदा होता है। ट्रिपल हार्ट साउंड मायोकार्डियल इन्फेक्शन यानी हार्ट अटैक और सिवियर हाइपरटेंशन जैसे हालातों में पैदा होता है। क्वाड्रुपल हार्ट साउंड दिल की वो एबनॉर्मल रिदम है जिसमें हर हार्ट बीट के दौरान 4 साफ हार्ट साउंड्स सुनाई देते हैं। इसे क्वाड्रुपल रिदम भी कहते हैं। ये तब होता है जब फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड्स के साथ साथ थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड्स दोनों सुनाई देते हैं। इसे क्वाड्रुपल गैलप भी कहा जाता है। क्वाड्रुपल हार्ट साउंड भी किसी गंभीर कार्डियोवैस्कुलर डिजीज का संकेत यानी इंडिकेटर होता है। कंडीशंस यानी कब पैदा होता है। क्वाड्रुपल हार्ट साउंड अक्सर कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के पेशेंट्स में पैदा होता है। समेशन गैलप। जब क्वाड्रुपल हार्ट साउंड वाले पेशेंट्स में टैकीकार्डिया यानी दिल की धड़कन का बहुत तेज हो जाता है तो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड्स आपस में मिल यानी मर्ज हो जाते हैं और एक सिंगल साउंड पैदा करते हैं। इस आवाज को समेशन गैलप कहा जाता है और ये गैलप रिदम जैसा ही लगता है। साहब, आपका आवाज किधर देखेला लगता है मेरे को। मैंने भी तेरा थोबड़ा किधर सुनेला लगता है रे। ऐसा ना पिटूस पिटूस ना। मेथड्स ऑफ स्टडी ऑफ हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड्स को स्टडी करने के 3 तरीके हैं। बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करके, बाय यूजिंग माइक्रोफोन, माइक्रोफोन का इस्तेमाल करके, बाय यूजिंग फोनोकार्डियोग्राम, फोनोकार्डियोग्राम का इस्तेमाल करके। बाय स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करके ऑस्कल्टेशन एरियाज पर पहली, फर्स्ट और दूसरी, सेकंड हार्ट साउंड्स को सुना जाता है। स्टेथोस्कोप के चेस्ट पीस को सीने, चेस्ट पर 4 एरियाज पर रखा जाता है जिन्हें ऑस्कल्टेशन एरियाज कहते हैं। ऑस्कल्टेशन एरियाज। ए, माइट्रल एरिया, बाइकस्पिड एरिया। माइट्रल एरिया लेफ्ट साइड में 5th इंटरकॉस्टल स्पेस में होता है जो मिड लाइन से लगभग 10 सेंटीमीटर दूर मिड क्लैविकुलर लाइन पर होता है। माइट्रल वॉल्व के बंद होने से पैदा होने वाली साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड, इस एरिया में अच्छे से ट्रांसमिट होती है। इसे एपेक्स बीट एरिया भी कहा जाता है क्योंकि यहां एपेक्स बीट महसूस की जाती है। एपेक्स बीट। सिस्टोल के वक्त वेंट्रिकल्स की एपेक्स का चेस्ट वॉल के खिलाफ जो धक्का, थ्रस्ट महसूस होता है उसे एपेक्स बीट कहते हैं। बी, ट्राइकस्पिड एरिया। ट्राइकस्पिड एरिया जाइफॉइड प्रोसेस पर होता है। ट्राइकस्पिड वॉल्व के बंद होने से पैदा होने वाली साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड, इस एरिया में अच्छे से सुनाई देती है। सी, पल्मोनरी एरिया। पल्मोनरी एरिया लेफ्ट साइड में 2nd इंटरकॉस्टल स्पेस में स्टर्नम के पास होता है। पल्मोनरी वॉल्व के बंद होने से पैदा होने वाली साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, यहां अच्छे से सुनाई देती है। डी, एओर्टिक एरिया। एओर्टिक एरिया राइट साइड में 2nd इंटरकॉस्टल स्पेस में स्टर्नम के पास होता है। इस एरिया पर एओर्टिक वॉल्व के बंद होने से पैदा होने वाली साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, साफ सुनाई देती है। समरी। फर्स्ट हार्ट साउंड माइट्रल और ट्राइकस्पिड एरियाज में सबसे अच्छी सुनाई देती है। हालांकि ये दूसरे एरियाज में भी सुनाई देती है पर इंटेंसिटी कम होती है। इसी तरह सेकंड हार्ट साउंड पल्मोनरी और एओर्टिक एरियाज में सबसे अच्छी सुनाई देती है। जोर से बोल, मैं जरा कम सुनता हूँ, जोर से बोल।
I'm sorry. जोर से बोल, कम सुनता हूँ, जोर से बोल। इन्होंने कहा एक बार फिर माफी मांगो, हम कम सुनते हैं। इससे शायद आपके कान के पर्दे खुल जाएंगे। बाय माइक्रोफोन। एक बहुत ही सेंसिटिव माइक्रोफोन को चेस्ट पर रखा जाता है। हार्ट साउंड्स को एक एम्पलीफायर के जरिए एम्पलीफाई किया जाता है और लाउड स्पीकर पर सुना जाता है। इस मेथड से फर्स्ट, सेकंड, थर्ड हार्ट साउंड्स को सुना जा सकता है। बाय फोनोकार्डियोग्राम। फोनोकार्डियोग्राफी वो टेक्निक है जो हार्ट साउंड्स को रिकॉर्ड करने के लिए यूज की जाती है। फोनोकार्डियोग्राम हार्ट साउंड्स का एक ग्राफिकल रिकॉर्ड होता है। ये चेस्ट पर एक इलेक्ट्रॉनिक साउंड ट्रांसड्यूसर रखकर किया जाता है। ये ट्रांसड्यूसर एक रिकॉर्डिंग डिवाइस जैसे पॉलीग्राफ से जुड़ा होता है। फोनोकार्डियोग्राम में चारों हार्ट साउंड्स को रिकॉर्ड किया जा सकता है। ये साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी एनालाइज करने में मदद करता है। अपीयरेंस ऑफ हार्ट साउंड्स इन फोनोकार्डियोग्राम। फोनोकार्डियोग्राम में हार्ट साउंड्स इस तरह रिकॉर्ड होती हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड, ये वेव्स के एक सिंगल ग्रुप के रूप में रिकॉर्ड होती है। शुरुआत में वेव्स का एम्पलीट्यूड यानी ऊंचाई कम होता है, बाद में एम्पलीट्यूड तेजी से बढ़ता है और फिर गिरता है, जो क्रिसेंडो और डिमिन्यूएंडो सीरीज बनाता है। इसमें लगभग 9 से 13 वेव्स होती हैं। सेकंड हार्ट साउंड, ये वेव्स के सिंगल ग्रुप के रूप में दिखती है, जिनका एम्पलीट्यूड लगभग एक जैसा होता है। इसमें लगभग 4 से 6 वेव्स रिकॉर्ड होती हैं। थर्ड हार्ट साउंड, इसमें सिर्फ 1 से 4 वेव्स एक साथ ग्रुप्ड होती हैं। फोर्थ हार्ट साउंड, ज्यादातर फोर्थ हार्ट साउंड पहली साउंड यानी फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ मिल जाती है। अगर ये अलग दिखाई दे तो इसमें बहुत कम एम्पलीट्यूड की सिर्फ 1 से 2 वेव्स होती हैं। Buy myself another bottle, I don't even check the price. Black jacket on me, looking cute, make sure she looking twice. I don't even wanna go out. It's still cold even when I'm out the house. She wanna play house, what you talking about? I wanna stay out, and I'm just talking out loud. Cigarette the wrong way round.